इस कमांडो के हाथ में आपको एक मशीन गन दिख रही होगी। आप समझ गए होंगे ये कौन से कमांडो हैं। मैंने पहले भी बताया है, ये कमांडो काली ऐनक दुश्मन और जनता को चकमा देने के लिए इसलिए पहनते हैं जिससे किसी को पता न लग सके कि कमांडो की नजर कहाँ है। मोदी के साथ आपने काले कोट पैंट में स्पेशल प्रोटेक्शन के जवान जरूर देखे होंगे, लेकिन ये सोल्जर्स काले कोट पैंट वाले सोल्जर्स से थोड़ा एडवांस होते हैं। ये अपने साथ ग्रेनेड भी रखते हैं और मार्शल आर्ट के ये खिलाड़ी होते हैं। सिचुएशन को देखते हुए पहले ये हाथ से निपटाने की कोशिश करते हैं, लेकिन जब इन्हें थोड़ी गड़बड़ दिखाई देती है तो ये 1 सेकंड में गोली भी चला देते हैं। जब राजीव गांधी के साथ घटना हुई थी तब एसपीजी नहीं थी। अगर उस वक्त एसपीजी के जवान होते तो राजीव गांधी आज जिंदा होते।